हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है जावेद और आप देख रहे हैं टेक्निकल उस्ताद। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप Redmi 6 Pro के टच पैनल को चेंज कर सकते हैं या करवा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके स्मार्टफोन Redmi 6 Pro का टच पैनल टूट जाए और आपका टच वर्क करे या ना करे, तो कैसे टूटे हुए टच को निकाल कर आप सेम उसी ओरिजिनल डिस्प्ले पर ओरिजिनल टच पैनल लगवा सकते हैं। किसी भी स्मार्टफोन के टच एंड डिस्प्ले या ग्लास के बारे में आपको प्राइस जानना हो तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पर मैसेज करें या मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें, मैं आपको वहां पर रिप्लाई दूंगा और व्हाट्सअप नंबर आपको वीडियो की डिटेल में मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियो मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।